रानी, महारानी और हमारी है ये बाजीराव मस्तानी सर। अच्छा जी, क्या बात है। बाजीराव मस्तानी सर कॉम्बो फ्लेवर। अच्छा, रानी महारानी डिश नेम बाजीराव मस्तानी। ये रगड़ा अच्छा पूरी ग्रेवी के साथ में। अच्छा पहला फ्लेवर ओल्ड इज गोल्ड सर, सिंपल फ्लेवर चांदी के पेट में सर। पहला समरकुल कॉन्सेप्ट समरकुल कश्मीरी फ्लेवर, ठंडा ठंडा कूल कूल। आपको सिलेक्ट कर फ्लेवर डिश नेम सीक्रेट फ्लेवर। अच्छा ये आपका सीक्रेट फ्लेवर है, Secret है आपको किसी को बताना नहीं है। अच्छा। और ये और यूनिक स्पाइसी फ्लेवर, स्पाइसी नहीं है मीडियम है। अच्छा ये भी यूनिक फ्लेवर है, लेटेस्ट कॉम्बिनेशन है। क्लासिकल फ्लेवर, क्लासिकल यार आपका क्लासिकल फ्लेवर यूनिक फ्लेवर है। यार ठीक ये सऊदी का स्टॉल है, एक सऊदी की पानी पूरी बनती है। अच्छा सऊदी स्टॉल का सऊदी पानी पूरी यूनिक फ्लेवर डिश नेम। इसका नाम इसका नाम है सर दही बल्ला फ्लेवर, स्पेशल और यूनिक फ्लेवर है। अच्छा दही बल्ला चटपटा फ्लेवर। चुलबुल पांडे, चुलबुल पांडे चुलबुल पांडे का आगमन हो चुका है। 2 आते आपको धन्यवाद। यारों में यार शेजवान फ्लेवर, शेजवान कॉम्बिनेशन शेजवान फ्लेवर। ये आपका जादू की झप्पी वाला फ्लेवर है, समर कूल आइटम है। अभी समर आ रहा है तो समर के हिसाब से जादू की झप्पी वाला फ्लेवर है।